घन वन में बहु बने रास्ते, प्रभु चले कहाँ कह ना सकते। नैसर्गिक चेतन प्रकाश से आलोकित तन कभी न थकते। चलते चलते कहीं रुके वे, लीन स्वयं में दृढ़ हो जाते। मृग भालू सिंह सर्पादिक से घिरा कनक तन जान ना पाते। दिशा काल का बोध कभी भी होता, पर परिणाम तनिक ही। निश्चय भाव भरी सुख लहरी, उठती पर सामायिक को ही। काया को उत्सर्गित करके जीवन की हर सांस भोगते। स्वानुभूति के रंग में डूबे, घड़ी पहर दिन रात बीतते। 6 दिन हुए यकायक तब ही, क्षुधा तृषा आहट दे जागी। मिली जुली चेतन काया की, परिणति जग अनुपूरक लागी। कर परिक्रमा आई बाकी, रोकी गई नहीं अकुलाती। जठर में लगी प्रभाव बढ़ाती, ले आहार जाएगी साथी। प्रकृति के अनुरूप हो गए, पूर्ण रूप रीति साधक वे। अंजुलि बांधे नगर को चले, दिन उगने के पहर दूसरे। कुलपुर में प्रभु वर के आते, शावक निकले विधि मिलाते। हे स्वामी आहार शुद्ध है, आवाहन करते ग्रह द्वारे। शावक और आनंद बढ़ाते, प्रभु पथ पर चलते मुस्काते। अहो भाग्य इस नगर पधारे, सोचे विधि मिल जावे आगे। अग्र सात्विक जीवन धारे, श्रीफल कलश लिए हर साथे। केशर से विधि ओम बनाए, रानी के संग खड़े थे राजे। हे स्वामी कह नमन जो किया, उन्मुख हुए रुके भी देखा। कर पड़ गाहन खिला कमल सा, हृदय आज राजा रानी का। लिए साथ वे पहुँचे ग्रह में, चांदी की चौकी
कहाँ पग इसमें, पूजन की फिर मिलकर सबने, स्वर्ण रतन का आसन लाए, स्वीकारा ना अंजलि बांधे, खड़े हुए कर पात्र पसारे, शावक के थे मन को भाए, कासुक जल से भरा कलश ले, नभ कुमार नत दे हर्षाए, तीन ग्रास वे पयस ले लिए, रानी ग्रह की प्रभा बढ़ाए, कुंदन से गुरुमान चमकता, अंगनपति ने अब प्रछाला, लगा जोर से जय जयकारा, गूंज उठा आंगन गलियारा। प्रभु दर्शन है तो जन उमड़े, सीधी राह बनाए चले वे, अतिशय रूप सहज दर्शाते, नगर ग्राम को छोड़ गए थे। सर्वलोक सुंदर गुरु क्षमता, जीवन में सब और विषमता, चेतन को आच्छादित करता, मन इंद्रिय से जाकर मिलता, शम दम भेद न अपना होता, फिर भी और उत्साह भरोसा, निज परिणामों की सार्थकता, भूख प्यास चिंता शरीर क्या, मूल स्रोत चैतन्य आत्मा, परिणति में आनंद भावना, करना अपना काम साधना, शुद्ध है तुम्हें ना विराधना, गुण स्वभाव चेतन में रमने, बन आंगन के फूल तलों में, प्रभु दृष्टि रख लगे घूमने, अपने के भीतर अपने में, लक्ष्य कामना रखे ना फिर भी, हुई मति गतिमान सरीखी, ऋतुराज और ग्रीष्म में भी, प्रभु ने निर्वादित यात्रा की। ऊर्ध्वगमन होता नवीन सा, निज अनुभव प्रतिपल अनंत का, पर चेतन में अष्ट पाए का, कर्म चक्र चलता अतीत का, प्रातः दोपहरी सांझ सकारे, धूल भरे पग
बढ़ते आगे, चले चले बिन कारण बांधे, सन्निवेश मोराक में आए। भरी दोपहरी लू के मारे, जीव काय के चढ़ते पारे, पर प्रभु बर के आते आते, बदला मौसम बदले छाए। वर्षा की यह प्रथम सूचना, चातक टेर लगाए देर ना। आंधी के संग उड़े धूल माँ, घर के छप्पर उड़े देखना। उड़े व्योम से रंग चटकीले, ताप गई ठहरी ना ठहरे। शीतल फल के स्वाद रसीले, लगते अब गुरु फीके फीके। धूल उड़े संग बरसे जल भी, जहाँ तहाँ बिगड़ी गति लगती। खुले बदन साधारण जन की, रूप छवि बाबा सी दिखती। यात्रा के अविराम भाव की, गति आज बरसाने रोकी। प्रभु देखे जिस ओर योग भी, हुआ वास तापस आश्रम ही। आश्रम के कुलपति में नेह से, प्रभु वर का सम्मान किए थे। मम साथी सुत वर्धमान ये, समभावी उर जान लिए थे। घास फूस की साफ कुटी में, प्रभु भीतर से भी भीतर में। काया को कर अलग आप में, अपने को ही लगे खोजने। जीवन भीतर छटा निराली, आश्रम के बाहर हरियाली। पक्षी झरनों के सुरवाली, होती ध्वनिया मन मत वाली। तापस ऋषियों की सेवा में, शिष्य अनेकों वर पद पाने। आप बंधे आज्ञा बंधन में, हुए निपुण कृषि पशुपालन में। कुटिया बाहर शिलातल्प में, उस दिन प्रभु ना ध्यान योग में। निर्विकल्प अंतर प्रकाश में, बैठे समरस पूर्ण दशा में। प्रकृति पूर्ण स्पंद दशा से, हुआ मेल का खेल आहाए। जड़ चेतन तादात में सहारे,
दूजे से जीते हारे। चिद स्वतंत्र रस पूर्ण स्वाद ले खाए, किंतु बस भूख प्यास से पीड़ित सोहर बार आस ले। मारा मारा तेरे हाय रे, उस दिन बन के कुछ चौपाए आश्रम के भीतर घुस आए। हरी भरी घन घास प्रेम से प्रभु के सम्मुख छक कर खाए। घास खास खाए फिर सब ही निकट प्रभु के किए जुगाली। महके गंध बदन से ऐसी मानो कस्तूरी कशवाली। समभावों के बीच विषम सी तापस की टोलियां पहुंची, जिसे देख बन के पशुओं की शेष रही छाया नहीं दिखती। नदी की ओर गए सब पशु वे, इधर बात से बात बनी ये। राजपुत्र सुकुमार श्रमण ये आश्रम की रक्षा नहीं करते। बात विचार भाव समझे जो, पशु स्वतंत्र निज में रमते सो। जीव मात्र को ना माने दो, पशु का फिर वर्जन करते क्यों। प्रीत बना रख मधुर भावना, जगह विशेष ग्रहण क्या करना। अतः चले कारण बढ़ाए ना, पराधीन स्वामी कहाए ना। प्रभु भी नदी की ओर गए सो, देखे पशु पानी पीते जो। आए निकट उमगते कुछ हो, निर्भयता में होते गुण सौ। बैठे शिला तल्प पर अब वे, आया सिंह बहा के तल पे। बात हुई ना कुछ भी झट से, पानी पिया गाय संग डट के। नाम धाम अनुमान न करते, प्रभु चले बस चलते चलते। अस्थि ग्राम प्रांगण में पहुँचे, लगे ढेर खड्डी के देखे। मूर्त त्रास भय आर्त जन्म की, भैरव छाया
बरबस खिंचती, उजड़ा जनगण प्रांत झोपड़ी, जड़ माया ना पलती दिखती। प्रभु को ना भय प्रीत किसी से, मंदिर दिखा दूर टीले पे, चले वहाँ पर ग्राम जनों ने, रोक कहा ना जाए वहाँ पे। शूल पाणी का मंदिर उसमें, यक्ष विराजित दूजे तल में, जो मानव रुक जाए रात में, हाड़ मास ना बचे साथ में। यक्ष कुपित स्वार्थी प्राणी से, हेतु बना था पूर्व यही से, कौशंबी का माल श्रेष्ठी ले, जाता था नद वेगवती से। वेगवती नद कीच भरी थी, गाड़ी जाकर धसी फसी थी। अतिशय बली बैल ने तब ही, जोर लगाया पार हुई थी। गाड़ी पार हो गई बैल की, उघड़ गई चमड़ी कांधे की। श्रेष्ठी के वश में था जो भी, किया जतन पर दशा न सुधरी। श्रेष्ठी ने तब जनमुखिया को दिया बहुत धन, कहा आपको प्यारा बैल दिए जाता सो, अपना समझ सेवना इसको। सेवा छोड़ो जनमुखिया ने, दिया घास ना देखा जाने। याद दिलाया कुछ लोगों ने, दिया वचन धन लिया ना माने। भूख प्यास से मूक बैल की, दुर्गति हुई सभी ने देखी। पर सेवा शुश्रूषा करने की, मति किसी की नहीं हुई थी। नगर सेठ संगीय का पाला, बचा मात्र अस्थि का ढांचा। अंतस प्रबल वेदना सहता, मरा अकाम निर्जरा करता। ज्ञात यहाँ के ग्राम जनों को, देखा जब से बैल मरा सो। उपजा अधोमुखी व्यंतर हो, मानव का लहू पीहर से जो। शक्तिपूर्ण टीले मंदिर से, निकल कभी बाहर आने पे। हो उन्मत्त यक्ष
मानव से बदला लेता गिन गिन करके। महाकाल का रूप लिए सा रोग शोक जारी रखता था। इस प्रदेश में शतक जनों का प्राण हर चुका डर लगता था। डर लगता सो ग्राम जनों ने पूज्य बनाया पर भक्ति में कसर रही सो कुल श्रेष्ठी ने। मूर्ति बनवा दी मंदिर में। सभी प्रार्थना किए यक्ष से शांत हुआ पर मूलभूत ये नियम बन गया ढली सांझ से। जाएगा ना कोई वहाँ पे भूले से या जाने माने। मानव हठवादी मति ठाने जाए गर रजनी में यानी। जीवन लीला पूरी माने। पश्चिम दिशा मिली सूरज से हे प्रभु आप न जाए वहाँ पे। शांत प्रभा दर्शाने वाले लघुवास रुक जाए हमारे। सुने प्रभु फिर दृष्टि डाले निर्भय चले अकेले न्यारे। लोग देखते रहे विचारे विधि का लिखा नहीं मिट पावे। घनीभूत नीरव के साए प्रभु जी प्रतिमा योग लगाए। खड़े बीच मंदिर में राजे पर भैरव को नहीं सुहाए। शून्य तोड़ तांडव सा करके सहसा वहाँ मेघ आगर जे। पर मानो वे भी अति भय से यक्ष घोष में घुसते फिरते। घोर घोष करके थर्रावे यक्ष कुपित प्रभु जी पर आवे। जोर जोश से उन्हें उठावे तनिक काय को डिगा ना पावे। हारे जले उपद्रवकारी देना त्रास चाहता भारी। अंतहीन प्रतिशोध प्रकाशी कर उत्पात पीटता छाती। प्रभु समक्ष फिर यक्ष जो आया बांध अंजुलि रोने लगा। पूरब भाव में मेरी काया को निर्दयता से तड़ पाया। तड़ पाया मानव
ही रग रग में पीड़ा थी पसरी, व्यथा वेदना बहुत सही थी। बहुत सही थी व्यथा वेदना, हुआ काल बिन मेरा मरना, भैरव की योनि फिर मिलना, लगता अब देखा हो सपना। हे करुणानिधि बसल स्वामी, हुआ विलोपित व्यंतर नामी, कर सकता मैं अनुभव माही, मिला परम सुख वर्णन नाही। हुई मुक्ति सो नवगति पाई, भैरव की पर्याय सिराई, भय आकुल उन ग्राम जनों की, आज नींद जम कर लग पाई। प्रभु समक्ष लघु करके आया, अवसर अदल बदल कर आया, घिर आई निद्रा की छाया, बाल रूप सपनों की माया, तमस तोड़ फिर दिन का राजा, प्रातः सूर्य उदित हो आया, अति वेग से ग्राम जनों का, लगा जोर से जय जयकारा। आँखों में आंसू भर आवे, प्रभु की छवि जन देख ना पावे, अष्ट द्रव्य से पूजन करके, हो विभोर सब नाचे गावे, नाचे गावे अति सुख पावे, समरस में डूबे अतरावे, बहुत समय तक जीने वाले, जीते जी मुक्ति पावे, मुक्ति पाई नाच गान से, कहा सभी ने रुके यहाँ पे, हे प्रभु चातुर्मास समय है, स्यात नियम का भाव अटल है, भाव अटल कर प्रभु अंतर से, मौन रहे पर दृष्टि डाले, मेघराज दिनकर को ढक के, कभी बाबरे आए न्यारे, न्यारे जीवन में भी जन का पूर्ण त्याग ना हो सकता था, पक्षाधिक में क्षुधा त्रषा का, सूक्ष्म भाव अंतस जगता था। अंतस से भोजन बेला में, शुद्ध
काय मन वचन साथ में, श्रावक नित प्रभु को पढ़ गाने, निकले नियम पूर्वक माने, श्रमण धर्म की शुद्धि पाना, अस्थि ग्राम का वर्धन होना, मेघों का भी खूब बरसना, मिले योग तो क्या ना होना। प्रभु जी प्रायः ध्यान योग में लीन रहे, अविचल प्रमाण दे, बीत गए इस चौमासे में, कर्म झरे बरसा सम माने, कर्म झरे बरसा सम माने, कर्म झरे बरसा सम माने।